अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम इंजीनियर खालिद अली है और आज के टॉपिक में हम बात करेंगे जो नहायत ही इम्पोर्टेंट है चिकन मैश स्टिरअप के बारे में। ठीक है, ये आप देख भी सकते हैं जो जॉइंट्स पे लगा हुआ है। मैं आपको नज़दीक से भी दिखा देता हूँ। ये हमारे पास ब्लॉक वर्क की एक कॉलम है और एक दूसरा ब्लॉक वर्क, इनके दरमियान जो जॉइंट्स होती हैं उस पर हम ये चिकन मैश स्टिरअप प्रोवाइड करते हैं। इस तरह आप यहाँ दूसरे साइड पर भी देख सकते हैं, टॉप से डाउन तक। ठीक है, टॉप से बॉटम तक जो कॉलम होती है जॉइंट्स उस पर हम प्रोवाइड करते हैं। अच्छा, इसका मकसद क्या होता है? इसका मकसद ये होता है कि जब इसके ऊपर प्लास्टर होती है, ठीक है, तो और बाद में पेंट होते हैं तो कुछ टाइम गुजरने के बाद इन जॉइंट्स में क्रैक्स आने शुरू होते हैं। अगर ये हम प्रोवाइड नहीं करेंगे तो इसमें क्रैक्स आए, तो इन क्रैक्स से बचने के लिए हम क्या करते हैं, ये स्टिरअप प्रोवाइड करते हैं। ठीक हो गया। इस तरह इसको स्टील स्टिरअप प्रोवाइड करते हैं या जो प्लास्टिक की स्टिरअप है वो हम कहाँ पे यूज़ करेंगे वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। जो भी जॉइंट्स होते हैं कंक्रीट के और ब्लॉक्स के दरमियान, तो उसमें वहाँ पे हमने प्रोवाइड करना होगा। ठीक है, ये स्टिरअप, ताकि हमें क्रैक से बचाए। इसको हम कैसे लगाते हैं ये देखिए, आप कील भी देख सकते हैं इसमें। ये वार्शल मैं आपको दिखा देता हूँ, ये है हमारे पास वार्शल और कील, इसकी मदद से हम उसको लगाते हैं जाली को। अच्छा, इसके बाद जो है वो मैं बात करूँगा प्लास्टिक जाली के बारे में। ये है हमारे पास प्लास्टिक की जाली। इसको हम कैसे यूज़ करेंगे? इसको जहाँ पे भी हमारा पास इलेक्ट्रिक का काम होता है, इलेक्ट्रिक वर्क होता है, जब पे हमारे पास इलेक्ट्रिक पाइप गुजरती है तो उसके ऊपर हम ये प्लास्टिक की जाली लगाते हैं। ठीक है, ये देखिए यहाँ पे इलेक्ट्रिक काम हुआ है, बोर्ड के निशान लगाए हैं, इसके नीचे पाइप गुजरी है प्लास्टर के नीचे। ठीक है, ये मैं आपको दिखाता हूँ। इसके नीचे जो है बोर्ड से ऊपर तक प्लास्टर के नीचे एक पाइप गुजरी हुई है। उस पाइप के ऊपर हमने क्या करना है, इसको प्लास्टिक मैश को ये मैं आपको दिखा देता हूँ, ये हमने इस्तेमाल करना है। ठीक है, ये प्लास्टिक मैश है, इसके पाइप के ऊपर हम इस्तेमाल करेंगे ताकि क्रैक से बच सके। ठीक है, तो इस तरह हम स्टील और प्लास्टिक मैश को इस्तेमाल करते हैं। ठीक है दोस्तों।